Hello, my dear children, this is Shikha Arora and today we are going to start with class 8 science, chapter number 6, that is reproduction. So let's begin the chapter. The main aim of this chapter is to teach the different modes of reproduction, process of development of an embryo, male and female reproductive system, distinguish between viviparous and oviparous animals, internal and external fertilization and metamorphosis. Have a look on the warm-up, children. Observe the following animals. Which animals do you think reproduce by laying eggs? Circle them. So, can you name them? Frog. Frog kaise reproduce karta hai? By laying eggs. Kangaroo. Kangaroo is a mammal. So, ye give birth karta hai babies ko. Butterflies. Again, they lay eggs. Tiger. Again, a mammal. So, it will give birth to babies. And then fish, fish reptiles ko belong karti hai and it lays eggs. Reproduction. Now what is reproduction, children? Reproduction is the production of offsprings of the same species. Apni species ko maintain karne ke liye jab hum produce karte hain apne hi jaise offsprings ko, us process ko bola jata hai reproduction. Reproduction is a fundamental life process by which a living organism produces offsprings. The offsprings or the new individual resemble its parents in various basic features. So, reproduction kyun important hai? Reproduction isliye important hai taki hum apni species ko maintain kar sake, taki continuity of life ho sake. Continuity of life and lineage, increasing the population of any species. Evolution of the most favorable variation over time. Reproduction is crucial for the survival of species. Agar koi bhi species reproduce hi nahi karegi, to uske aage offsprings jo hai wo produce out nahi honge. To jab offsprings nahi honge, to wo species jo hai wo extinct ho sakti hai. Isliye reproduction is very important to maintain the species. Without reproduction, a species would eventually become extinct. Now, the modes of reproduction in organisms, children, there are two modes of reproduction. One is called as asexual reproduction and the other is called as sexual reproduction. Asexual reproduction, as the name indicate, iske andar sex cells jo hai wo involved nahi hote. Asexual reproduction wo reproduction hai jisme sirf ek single parent ki hi zarurat hoti hai. So, it commonly occurs in organisms such as amoeba, paramecium, aise organisms jo unicellular hote hain, ya multicellular mein bhi hoti hai, lekin iske andar sirf aur sirf ek hi parent ki zarurat hoti hai. Both parents, male and female parents, are not required for the asexual reproduction. In asexual reproduction, a new individual is produced from a single parent. It commonly occurs in organisms such as amoeba, hydra, yeast and starfish. Animals may reproduce asexually through methods of binary fission and budding. Now binary fission, as the name indicate, binary ka matlab hota hai do part mein aur fission ka matlab hota hai breaking. To jab ek single cell, ek single unicellular organism ke andar kya hota hai? Ek single cell hota hai. तो वो सेल जब टाइम आता है एट टाइम ऑफ इट्स मैच्योरिटी वो क्या करता है कि वो अपने न्यूक्लियस को डिवाइड करता है. तो न्यूक्लियस का डिवीजन फॉलो होता है साइटोप्लाज्म के डिवीजन से, जिसकी वजह से दो नए सेल बन जाते हैं. एक सेल से दो सेल बन जाते हैं और इन दोनों ही सेल्स को हम बोलते हैं डॉटर सेल्स. फिर ये डॉटर सेल्स फिर मैच्योर होते हैं और ये आगे जाके फिर स्प्लिटिंग शो करते हैं. सो दिस इज कॉल्ड एज बाइनरी फिशन. Binary fission is common in unicellular organisms like amoeba. In this method, the parent cell divides into two equal individuals. So, aap dekh sakte ho ki ek parent cell hai. Sabse pehle kiska division hua? Nucleus ka division hua. Nucleus ka division hone ke baad cytoplasm ka, ye cytoplasm hai, iska division hona shuru hua aur hum kya dekhte hain ki do daughter cells jo hai wo produce out ho jati hain. The nucleus first divides into two nuclei, followed by the division of cytoplasm. Thus, each part receives a nucleus. Bina nucleus ke cell jo hai wo dead hai. To agar uske paas nucleus nahi hai, to wo survive nahi kar sakta. This process results in complete division of parent amoeba into two daughter amoebae.
Each daughter amoeba then grows into a fully sized amoeba. बडिंग बडिंग भी एक मेथड है एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन का, जिसमें पेरेंट की बॉडी पे एक छोटी सी बड जो है वो डेवलप होनी शुरू होती है. ये बड पेरेंट से ही न्यूट्रिशन लेती है, बिल्कुल एग्जैक्ट कॉपी होती है पेरेंट की. और जब ये साइज में ग्रो कर जाती है तो इसका वेट अपना हो जाता है, जिसकी वजह से ये पेरेंट से डिटैच हो जाती है. इसके पास अपना माउथ, अपने टेंटिकल्स डेवलप होने शुरू हो जाते हैं. और जैसे ही ये पेरेंट से डिटैच होगी, इट विल स्टार्ट एक्टिंग एज अ न्यू इंडिविजुअल. द प्रोसेस बाय विच एन आउटग्रोथ और अ बड फॉर्म्स ऑन द पेरेंट बॉडी, ग्रोज इवेंचुअली, सेपरेट्स टू फॉर्म अ न्यू इंडिविजुअल इज कॉल्ड बडिंग. बडिंग किसमें देखी जाती है? बडिंग देखी जाती है हाइड्रा में. फर्स्ट अ बल्ब लाइक प्रोजेक्शन कॉल्ड अ बड फॉर्म्स ऑन द बॉडी ऑफ द पेरेंट. The bud grows in size and eventually detaches itself from the parent body, growing into a new adult. Now, what are the advantages of asexual reproduction? Children, asexual reproduction में हमने जैसे अभी बात करी, सिर्फ एक ही parent की जरूरत होती है. Secondly, जो individuals, नए individuals जो produce हुए हैं, the offsprings which are produced, they are exact copy of their parents. बिल्कुल same genetic material से बने हुए हैं, इसीलिए वो अपने parents की exact copy होते हैं, उनके अंदर कोई variations नहीं होते. अगर आप अपनी ही बात करो तो you are formed from two cells, आपके mummy का cell and your father's cell. तो आपके अंदर characteristics किसके हैं? दोनों के characteristics हैं. अब क्योंकि ये सिंगल पेरेंट से बना है, इसीलिए इसका जो जेनेटिक मटेरियल होगा वो बिल्कुल आइडेंटिकल होगा टू द पेरेंट. वन पेरेंट अलोन कैन गिव राइज टू मेनी इंडिविजुअल्स इन अ वेरी शॉर्ट टाइम. ऑल द इंडिविजुअल्स दैट कम आउट फ्रॉम द वन पेरेंट आर जेनेटिकली आइडेंटिकल. नाउ चिल्ड्रन हैव अ लुक ऑन द एक्टिविटी टू ऑब्जर्व द प्रोसेस ऑफ बडिंग इन हाइड्रा विद द हेल्प ऑफ अ माइक्रोस्कोप. So what do you require? You require permanent slide of hydra and a compound microscope. तो आप एक काम करेंगे, आप एक permanent slide लेंगे और उसे microscope के अंडर आप देखेंगे. So what will you observe? आप वहाँ पे observe करोगे कि वहाँ पे एक bud का development है on the parent body. Count the number of buds observed. Draw the diagram of hydra as observed in your notebook. Now, sexual reproduction. Now, as the name indicates, sexual reproduction is the reproduction in which two parents are involved, that is a male parent and a female parent. Male parent gives the cell which is called as male gamete, ya jisko hum sperm bolte hain, and from female parent comes the female gamete, that is called as ova. To yahan par hum kya dekhte hain ki jo ova hai, it fuses with the sperm, resulting in the formation of zygote, और zygote ही further develop होके एक पूरे baby में transform होता है. This mode of reproduction involves both male and a female. Both produce special cells called sex cells or reproductive cells. The male and female sex cells are called male and female gamete respectively. The human male gamete or sperm fuses with human female gamete, also called as egg or ovum, to produce a single cell structure called zygote. Zygote further develop karta hai, it transforms into embryo, fir embryo aur aage develop karta hai and forms the fetus. The zygote then develops into multicellular organism called as embryo. The embryo eventually develops into a new individual. Some organisms produce both male and female gametes in the same body. तो कुछ animals ऐसे भी होते हैं, भाई हमने क्या देखा है कि एक organism male है और दूसरा organism female है. That means वो कैसे हैं? वो unisexual हैं. लेकिन कुछ animals ऐसे भी होते हैं जिसके अंदर male और female part दोनों ही present होते हैं. ऐसे organisms को हम बोलते हैं hermaphrodite, जैसे कि earthworm, leech. तो ये वो ऑर्गेनिजम्स हैं जिसके अंदर मेल पार्ट भी प्रेजेंट होता है और फीमेल पार्ट भी प्रेजेंट होता है. सम ऑर्गेनिजम्स प्रोड्यूस बोथ मेल एंड फीमेल गैमेट इन द सेम बॉडी. सच ऑर्गेनिजम्स आर कॉल्ड एज हर्माफ्रोडाइट. स्नेल्स, स्लग्स, लीचेस, अर्थवर्म्स आर द एग्जाम्पल ऑफ हर्माफ्रोडाइट्स. नाउ डिफरेंस बिटवीन ए सेक्शुअल एंड सेक्शुअल रिप्रोडक्शन.
तो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में सिर्फ सिंगल पेरेंट की जरूरत होती है, लेकिन सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में बोथ पेरेंट दैट इज अ मेल पेरेंट एज वेल एज अ फीमेल पेरेंट दोनों की ही आवश्यकता होती है। इसके अंदर कोई स्पेशल सेक्स सेल्स की जरूरत नहीं होती, लेकिन इसके अंदर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में सेक्स सेल्स यानी कि मेल सेक्स सेल्स कॉल्ड एज स्पर्म और फीमेल सेक्स सेल्स कॉल्ड एज ओवा दोनों की ही जरूरत होती है। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के अंदर कोई वेरिएशन नहीं हो सकती, जो ऑफस्प्रिंग्स पैदा होते हैं वो एग्जैक्ट कॉपी होते हैं पेरेंट्स की, लेकिन इस केस के अंदर दे आर नॉट द एग्जैक्ट कॉपीज ऑफ देयर पेरेंट्स, यहाँ पे वेरिएशंस पॉसिबल है। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में बहुत सारे ऑफस्प्रिंग्स एक ही टाइम में पैदा किए जा सकते हैं, लेकिन सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में ऐसा नहीं होता, ये बहुत कम टाइम में हो जाता है और ये एक्स्ट्रा टाइम लेता है। Children, have a look on track your progress. Name the following. Name the two modes of reproduction in living organisms. So, ye kaun kaun se hain? Ye hain asexual reproduction and sexual mode of reproduction. So, ye kaun kaun se hain? These are asexual and sexual mode of reproduction. By which mode of reproduction does an amoeba reproduce? तो amoeba किससे करता है? By binary fission. आप यहाँ पे binary fission लिखेंगे. What are the male sex cells called? इनको हम बोलते हैं male gamete या फिर sperms. And name an organism that reproduce by budding. तो इसमें आप आंसर लिखेंगे hydra. रिप्रोडक्शन इन ह्यूमन्स, चिल्ड्रन एज वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड कि जो रिप्रोडक्शन इन ह्यूमन्स होती है वो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होती है, इसमें मेल सेक्स सेल्स भी चाहिए होते हैं और फीमेल सेक्स सेल्स भी चाहिए होते हैं, इसीलिए तभी जाके प्रोसेस ऑफ रिप्रोडक्शन जो है वो हो सकता है। तो मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स कौन कौन से होते हैं? मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स होते हैं अ पेयर ऑफ टेस्टीज, टू स्पर्म डक्ट्स और अ पेनिस। तो जो टेस्टीज होती हैं ये लोकेटेड होती हैं आउटसाइड द अबडोमिनल कैविटी इन अ सैक कॉल्ड एज स्कॉटल स्कॉटम। तो स्कॉटम के अंदर टेस्टीज प्रेजेंट होती हैं क्योंकि टेस्टीज के अंदर प्रोड्यूस होते हैं स्पर्म्स। तो ये बॉडी के बाहर लाए करते हैं क्योंकि स्पर्म्स को बॉडी से 2 डिग्री टेम्परेचर कम चाहिए होता है, इसीलिए टेस्टीज आर प्रेजेंट इन अ सैक लाइक स्ट्रक्चर कॉल्ड एज स्कॉटम। The testes produce million of gametes or sperm cells. तो testes के अंदर ही male sex cells यानी कि male gamete जिनको हम sperms बोलते हैं वो produce होते हैं। Each sperm consists of a head. तो एक sperm की अगर हम बात करें तो उसके पास होता है head, middle piece and a tail. यही वो tail होती है जो sperms को help करती है in their movement. So you can see a structure of a sperm here. It has a head. Head को ही हम क्या बोलते हैं? Acrosome. फिर इसके पास होता है middle piece जहाँ पे mitochondria present होता है. And then you have a long tail. यही वो tail है जो help करती है sperms को movement में. Sperm cell leaves the testes through sperm ducts called vas deferens. तो सबसे पहले जो sperms हैं वो कहाँ पहुँचते हैं? सबसे पहले पहुँचते हैं vas deferens में जो कि है sperm duct. अब इसी sperm duct में 3 अलग-अलग ducts जो हैं वो अपनी secretions pour करते हैं। तो यहाँ पे gland से secretions आती हैं और जब ये secretions sperms के साथ mix हो जाती है तो उसे बोला जाता है semen. यही वो सिक्रीशन है जो हेल्प करती है स्पर्म्स के मूवमेंट में। 3 glands pour their secretions into sperm duct. The secreted fluid and the sperm together form semen which enters the urethra. तो अब कहाँ जाता है? From vas deferens it enters the urethra और urethra से it passes to penis जिसके बाद वो बाहर की तरफ को इजेक्ट कर दिया जाता है। From where it is injected into the body of the female. Reshoot. Female reproductive organs. Children, now you can see the female reproductive organs. इसके अंदर होते हैं एक pair of ovaries. उसके बाद funnel-like tubes होती हैं जिनको हम बोलते हैं fallopian tubes या फिर oviduct. And a muscular bag is present जिसको हम बोलते हैं uterus. The ovaries produce egg or ovum. So ovum कैसा है? Ovum एक single cell है
यूजली वन ओवम इज रिलीज फ्रॉम वन ओवरी एवरी मंथ इन द ओविडक्ट. तो क्या होता है कि एक ओवरी में एक एग जो है वो मैच्योर होता है एट अ टाइम एंड इट टेक्स अराउंड अ पीरियड ऑफ वन मंथ. तो एक मंथ में एक ही ओवरी से एग रिलीज किया जाता है और नेक्स्ट मंथ दूसरी ओवरी से एग जो है वो रिलीज किया जाता है. तो ये एग कहाँ पहुँचता है, ये एग पहुँचता है फेलोपियन ट्यूब में जिसको हम ओविडक्ट भी कहते हैं. और अगर वहाँ पर स्पर्म है तो इट विल फर्टिलाइज इट. तो फर्टिलाइजेशन के बाद में इट विल रिजल्ट इन द फॉर्मेशन ऑफ जाइगोट और जाइगोट फिर यूट्रस में आके अटैच हो जाता है जहाँ पे उसका फर्दर डेवलपमेंट होता है इनटू अ बेबी. यूजुअली वन ओवम इज रिलीज फ्रॉम वन ऑफ द ओवरीज एवरी मंथ इनटू द ओविडक्ट. दिस प्रोसेस बिगिंस व्हेन अ गर्ल रीचेस प्यूबर्टी. इफ द ओवम इज फर्टिलाइज्ड बाय द स्पर्म सेल इट ट्रैवल्स थ्रू द ओविडक्ट टू रीच यूटरस. The uterus is a muscular bag-like structure where the development of embryo take place after fertilization. तो आप यहाँ पे देख सकते हो ये है human egg का structure. तो जो nucleus है egg का वही fuse होता है with the nucleus of the sperm and it results in the formation of zygote. Fertilization. तो क्या है कि sperms को travel करना होता है कहाँ तक पहुँचना होता है, fallopian tube तक. तो sperms जो हैं by the medium जो उनके अंदर जो liquid medium है उसके through वो transmit हो जाते हैं into the female body through the vagina और फिर वो ऊपर चल कर जाते हैं oviduct तक. वहाँ पर single sperm fuses with one egg. तो सिर्फ एक ही sperm, million of sperms release होते हैं लेकिन सिर्फ एक ही sperm जो है वो fuse out करता है with the ova resulting in the formation of zygote. उसके बाद zygote जो है वो जाकर attach हो जाता है uterus की wall से और वहाँ पे further development take place करता है. It keeps on dividing and dividing into a multicellular organism. अब जिसको हम बोलना शुरू करेंगे embryo. और जब एम्ब्रियो के अंदर ऑर्गन्स का डेवलपमेंट शुरू हो जाता है मींस हैंड्स विजिबल हो जाते हैं, लेग्स विजिबल हो जाते हैं, तब हम उसको बोलते हैं फीटस. व्हेन द स्पर्म एंटर्स द फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम दे स्विम थ्रू द यूटरस टू रीच द ओविडक्ट. इफ एन एग इज प्रेजेंट इनसाइड द ओविडक्ट वन ऑफ द स्पर्म विल फ्यूज विद इट टू फॉर्म जाइगोट. This process of fusion of sperm and egg in the oviduct to form zygote is called fertilization. तो जब oviduct में sperm जो है वो egg के साथ fuse करता है तो इस process को हम बोलते हैं fertilization. तो fertilization में क्या produce हुआ? Zygote. During fertilization, the nuclei of the sperm fuses with the nuclei of the ovum. The fertilized egg or zygote formed after fertilization is the first cell of the new organism. Thus, the new organism will have some characters from the male parent and some characters from the female parent. Clickipedia. A honeybee queen can regulate the number of male and females she produces in a honeybee colony. She produces female bees following fertilization. So, honeybee ke जो फीमेल बीज हैं वो प्रोड्यूस होती हैं आफ्टर फर्टिलाइजेशन और मेल बीज जो होते हैं वो बनते हैं फ्रॉम एग सेल्स विदाउट द इवेंट ऑफ फर्टिलाइजेशन. तो अब फर्टिलाइजेशन जो है एनिमल्स में दो टाइप से होता है, एक होता है एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन और एक होता है इंटरनल फर्टिलाइजेशन. External fertilization, as the name indicate, will takes place outside the body of the organism. तो ये कहाँ होता है? ये वाटर में होता है. जो वाटर ऑर्गेनिजम्स होते हैं वो करते हैं एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन. तो सबसे पहले तो फीमेल विल ले द एग्स और उसके बाद मेल विल सिक्रीट द स्पर्म्स ओवर द एग्स. फिर ये स्पर्म और एग्स जो है ये दोनों फ्यूज होंगे और इनसे बनेगा जाइगोट. इन फ्रॉग एंड नियरली ऑल टाइप ऑफ फिशेज फर्टिलाइजेशन टेक्स प्लेस आउटसाइड द बॉडी. द फीमेल एनिमल रिलीजेज एग्स इन टू द वॉटर. एट द सेम टाइम मेल रिलीज स्पर्म्स इन टू द वॉटर. द स्पर्म स्विम्स इन द वॉटर एंड अपॉन रीचिंग द एग वन ऑफ देम पेनिट्रेट एंड फर्टिलाइज इट. द फर्टिलाइज एग रिमेन्स इन वॉटर एंड डेवलप्स इन टू अ न्यू इंडिविजुअल. इंटरनल फर्टिलाइजेशन एज यू कैन सी इन ऑल टाइप ऑफ एनिमल्स, मैमल्स, जितने भी मैमल्स हैं, गोट, शीप,
सो हम वहां पे क्या देखते हैं, वहां हम देखते हैं इंटरनल फर्टिलाइजेशन. तो इंटरनल फर्टिलाइजेशन के अंदर जो एग्स है इट इज नॉट रिलीज्ड आउटसाइड द बॉडी. तो एग जो है वो बॉडी के अंदर ही रहता है और स्पर्म वहीं आकर उसको फ्यूज आउट करता है, जिसकी वजह से बॉडी के अंदर ही बेबी का डेवलपमेंट होता है. ऐसी फर्टिलाइजेशन को हम बोलते हैं इंटरनल फर्टिलाइजेशन. द फर्टिलाइजेशन अकर्स इनसाइड द बॉडी नॉट इन एक्सटर्नल एनवायरमेंट. दिस इज बिकॉज लैंड ऑफर्स ड्राई कंडीशंस वेयर एग एंड स्पर्म रिक्वायर अ वाटरी मीडियम टू सर्वाइव. In all these animals, the egg cell is fertilized by the sperm inside the female reproductive system. This type of fertilization is called internal fertilization. Clickipedia children, if the ovum is not fertilized by the sperm, it is expelled from the uterus along with uterine linings and blood, and this is called as menstruation. So, menstruation mein kya hota hai ke agar sperms jo hain wo nahi present hain तो ओवा को फर्टिलाइज कोई करने के लिए है ही नहीं. सो दिस ओवा विल ब्रेक अलोंग विद द लाइनिंग ऑफ यूट्रस. यूट्रस जो है अपने आप को प्रिपेयर करता है सो दैट इट कैन होल्ड द बेबी. इसीलिए उसकी जो लाइनिंग्स होती है ना वो काफ़ी थिक हो जाती हैं. लेकिन जब स्पर्म ने एग को फ्यूज ही नहीं किया, फ्यूजन हुआ ही नहीं, जायगोट बना ही नहीं, तो एग जो है वो डिसइंटीग्रेट हो जाएगा. सिमिलरली द लाइनिंग ऑफ द यूट्रस विल ऑल्सो गेट disintegrated and both of them will be discharged in the form of blood through the female body, and this process is called as menstruation. Embryo development in humans. After fertilization, the zygote begins to divide repeatedly to form a ball of cells. तो क्या होता है, जाइगोट कैसा है, सिंगल सेल्ड है, तो वो अपने आप को फर्दर फटाफट से डिवाइड करता है एंड गेट ट्रांसफॉर्म इंटू अ बॉल ऑफ सेल्स, जिसको हम बोलते हैं एम्ब्रियो. These cells then reorganize and develops into different tissues and organs of the body. This developing structure को हम क्या बोलेंगे, इसको हम बोलेंगे embryo. अब क्या होगा, ये embryo अपने आप को अटैच कर लेगा uterine wall के साथ for its further development. तो हम क्या देखते हैं कि एक ओवरी के अंदर एग बनता है, वो फिलोपियन ट्यूब में डिस्चार्ज किया जाता है. उसके बाद अगर यहाँ पे स्पर्म्स हैं तो ये स्पर्म क्या करेगा, इस एग सेल को फ्यूज आउट करके फर्टिलाइज कर, फर्टिलाइजेशन का प्रोसेस होगा. फर्टिलाइजेशन से बनेगा जाइगोट. जाइगोट विल डिवाइड रिपीटेडली फॉर्मिंग अ ब्लास्टोसिस्ट, और लास्ट में ब्लास्टोसिस्ट जो है अपने आप को यूट्रस में अटैच कर लेगा. As the embryo develops, its body parts such as head, hands, legs, eyes and ears, जब बन जाते हैं तो इसको हम बोलते हैं fetus. Inside the uterus, a layer of liquid called amniotic fluid protects the fetus from jerk and other injuries. तो क्या होता है कि uterus के अंदर ही जो ये fetus है ये develop करता है एक sac-like structure में, जिसको हम बोलते हैं amniotic sac, which has a fluid in it which is called as amniotic fluid. तो इसी फ्लूइड के अंदर बेबी का डेवलपमेंट होता है. एंड दिस बैग, जो ये बैग होता है, ये प्रोटेक्ट करता है बेबी को ड्यू टू सडन जर्क्स, और कोई भी अगर फीमेल गिरती है तो भी ये बेबी को प्रोटेक्ट करता है. व्हेन द डेवलपमेंट ऑफ फीटस इज कंप्लीट, द मदर गिव्स बर्थ टू द बेबी. द टोटल पीरियड ऑफ फीटस डेवलपमेंट इन द यूट्रस इज कॉल्ड एज गेस्टेशन पीरियड. In humans, it is about 9 months or 40 weeks. So, 40 weeks के अंदर, humans के अंदर जो है fertilization से लेके fetus का जो development है, पूरा baby का development है, वो complete हो जाता है. Care of newborn. तो जो newborn babies होते हैं, they are not capable to obtain food on their own. उनके पास teeth नहीं होते हैं. They are very vulnerable. तो क्या होता है, they depend on the mother for their care. तो मम्मी ही उनको ब्रेस्ट फीड कराती हैं, उनको मिल्क प्रोवाइड करती हैं, क्योंकि वही मिल्क है जो उनको प्रॉपर न्यूट्रिशन प्रोवाइड करता है. अ न्यू बॉर्न बेबी इज एंटायरली डिपेंडेंट ऑन द पेरेंट एंड रिक्वायर्स अ सिग्निफिकेंट केयर. द मदर प्रोवाइड्स नरिशमेंट थ्रू ब्रेस्ट फीडिंग सिंस द न्यू बॉर्न डज नॉट हैव टीथ एंड कैन ओनली कंज्यूम मिल्क. एडिक्वेट केयर इज एसेंशियल टू प्रिवेंट द बेबी फ्रॉम फॉलिंग इल. तो मम्मी जो है वो बेबी की बहुत केयर करती है ताकि बच्चा जो है वो इल ना हो जाए. उसके बाद टाइमली उसको वैक्सीनेशन की भी बहुत ज़रूरत होती है ताकि उसे कोई डिजीज कैच ना करे.
इन सम केसेस द ओविडक्ट ऑफ द वुमेन मे बी ब्लॉक्ड. तो कभी कभी ऐसा होता है कि ओविडक्ट जो होती हैं वो ब्लॉक्ड होती हैं. तो क्या होता है, ओवरी इज नॉट एबल टू रिलीज द एग देयर. इन सम केसेस वुमेन आर अनएबल टू कंसीव. और कुछ केसेस ऐसे होते हैं जब वो कंसीव नहीं कर पाती हैं. देन दे गो फॉर एन आर्टिफिशियल मेथड विच इज कॉल्ड एज IVF, इन विट्रो फर्टिलाइजेशन, या जिसको हम टेस्ट ट्यूब बेबीज भी कहते हैं. बट टेस्ट ट्यूब बेबी का मतलब ये नहीं है कि बेबी टेस्ट ट्यूब में डेवलप हो रहा है. सिर्फ जो शुरुआत का कुछ टाइम होता है जिसमें हम मदर से एग लेते हैं और फादर से स्पर्म लेके उनको फ्यूज कराते हैं सिर्फ टेस्ट ट्यूब में या फिर पेट्री डिश में, और जब हम उनको 32 सेल स्टेज तक कल्चर करते हैं, एंड देन दिस स्ट्रक्चर इज ट्रांसप्लांटेड इनटू द मदर्स यूटरस. तो इसीलिए इनको हम बोलते हैं टेस्ट ट्यूब बेबीज. ये पूरा बेबी टेस्ट ट्यूब में डेवलप नहीं होता, सिर्फ उसका शुरुआत का जो डेवलपमेंट होता है वो टेस्ट ट्यूब में होता है. इन सम केसेस वुमेन्स आर अनएबल टू कंसीव बिकॉज द ओविडक्ट्स आर ब्लॉक्ड प्रिवेंटिंग फर्टिलाइजेशन. इन सच केसेस डॉक्टर रिकमेंड्स अ टेक्निक कॉल्ड एज IVF और इन विट्रो फर्टिलाइजेशन. Doctors collect freshly released eggs and sperm and keep them together in liquid inside the laboratory. If fertilization occurs, zygote is allowed to develop for about a week. Mothers, और उसके बाद क्या किया जाता है, उसके बाद इस एम्ब्रियो को या इस 32 सेल स्टेज तक जिसको हमने कल्चर किया है, इसे मदर की यूट्रस में ट्रांसप्लांट कर दिया जाता है ताकि इसका फर्दर डेवलपमेंट जो है वो मदर के यूट्रस में हो सके. Babies born through these techniques are called as test tube babies. The term test tube baby is misleading as baby cannot be grown in a test tube. It is only the fertilization between the sperm and egg that takes place in the test tube or a petri dish. Now have a look on track your progress children. State true or false. A zygote is formed in the oviduct of a female. Yes, this is true. In human beings, the gestation period is about 280 days. Yes, again it is true. A test tube baby fully grows in a laboratory. False. The penis transfers sperms into the vagina. Yes, it is true. Viviparous animals. Now children, viviparous animals वो होते हैं जो give birth करते हैं अपने babies को. तो ऐसे animals जो give birth करते हैं उन्हें हम बोलते हैं viviparous animals. Animals that give birth to their young ones are called as viviparous animals. जैसे कि cow, goat, dog, even humans जो अपने baby को रिप्रोड्यूस करते हैं उनको हम बोलते हैं विविपेरस एनिमल्स. आफ्टर फर्टिलाइजेशन द बेबी डेवलप्स फ्रॉम एग एंड इज बॉर्न एज अ फुली फॉर्म्ड ऑर्गेनिज्म. फिर आते हैं ओवीपेरस ऑर्गेनिजम्स. ऐसे एनिमल्स जो एग्स ले करते हैं उनको हम बोलते हैं ओवीपेरस ऑर्गेनिजम्स. तो इनके अंदर क्या है, यहाँ पे जो फर्टिलाइजेशन होती है वो एक्सटर्नल होती है. Animals that lay eggs are known as oviparous animals. These eggs hatch to give rise to offspring. Examples of oviparous animals include birds, snakes, frog, and insects. These animals lay eggs externally. Fertilization occurs externally and the eggs subsequently hatch to give rise to the young one. Metamorphosis. Children, हमने क्या देखा है कि अगर आप humans की बात करें तो humans जो बेबीज रिप्रोड्यूस करते हैं वो उनके जैसे ही रिजेंबल करते हैं. लेकिन जब हम एनिमल्स की बात करें जैसे कि इंसेक्ट्स हैं लाइक फ्रॉग, इंसेक्ट्स हैं लाइक बटरफ्लाई, या एनिमल्स हैं जैसे फ्रॉग्स, तो इनके जो यंग वन होते हैं, यंग वन मतलब इनके जो बेबीज होते हैं वो एंटायरली डिफरेंट होते हैं फ्रॉम एडल्ट्स. और जो उनकी बॉडी में चेंजेस होते हैं जब वो यंग वन होते हैं टू द टाइम दैट गेट ट्रांसफॉर्म्ड इनटू एडल्ट, तो उनके जो बॉडी में जो चेंजेस लाता है या जिस चेंजेस की वजह से वो यंग वन से एडल्ट में चेंज होते हैं उनको हम बोलते हैं मेटामॉर्फोसिस. इंडिविजुअल दैट आर बॉर्न डायरेक्टली और हैच फ्रॉम एग्स कंटिन्यू टू ग्रो अंटिल दे बिकम एडल्ट. इन सम ऑर्गेनिजम्स कंसिडरेबल चेंजेस अकर इन द बॉडी ऑफ यंग वन ड्यूरिंग डेवलपमेंट. In animals like frog, butterfly, silkworm, the young one look very different from the adult. The transformation of animal as it develops from the young one to adult through series of changes is called as metamorphosis. Metamorphosis is very clear in case of frog. Children, सबसे पहले क्या होता है, frog lay करता है eggs.
उसके बाद ये एग्स हैच करते हैं इनटू अ टैडपोल। तो जो टैडपोल है वो इंटायरली वाटर में रहता है, इसके पास टेल होती है एंड इट रिस्पायर्स थ्रू गिल्स। धीरे धीरे करके इसके आप देखते हो कि इसकी लेग्स डेवलप होनी शुरू होती हैं, इसकी टेल जो है वो श्रिंक आउट होनी शुरू हो जाती है एंड उसके बाद इसके दोनों पैर डेवलप हो जाते हैं, हैंड्स डेवलप होते हैं। अब जाकर ये थोड़ा थोड़ा फ्रॉग को रिजेंबल करने लगता है एंड देन इट फाइनली ट्रांसफॉर्म्स इनटू अ फ्रॉग जो कि लैंड पे भी रह सकता है और वाटर में भी रह सकता है, लेकिन जो टैडपोल है वो इंटायरली वाटर में रहता है। सो हमने क्या देखा, एग से फ्रॉग तक के डेवलपमेंट में जितने भी चेंजेस आते हैं इन सबको हम बोलेंगे मेटामॉर्फिसिस। टैडपोल लुक्स कंप्लीटली डिफरेंट फ्रॉम द एडल्ट फ्रॉग। लाइफ साइकिल ऑफ बटरफ्लाई की लाइफ साइकिल भी 4 स्टेजेस में होती है कंप्लीट। सबसे पहले एग्ज ले किए जाते हैं, एग्ज हैच इनटू कैटरपिलर, कैटरपिलर बहुत सारा खाना खाता है, फिर ये अपनी एक इनएक्टिव स्टेज जिसको हम प्यूपा बोलते हैं उसमें चला जाता है और फर्दर डेवलपमेंट के बाद प्यूपा में से निकलती है बटरफ्लाई। इन दिस प्रोसेस द लावा एंड द प्यूपा लुक वेरी डिफरेंट फ्रॉम द एडल्ट बटरफ्लाई। तो जो अगर हम लार्वा की बात करें या हम प्यूपा की बात करें वो दोनों ही बहुत डिफरेंट होते हैं फ्रॉम द बटरफ्लाई। तो ये जितने भी चेंजेस फ्रॉम बॉडी में होते हैं इन सब की वजह से, जिसकी वजह से जो लार्वा है वो ट्रांसफॉर्म हो जाता है बटरफ्लाई में, इनको हम बोलते हैं मेटामॉर्फिसिस। दीज फीचर्स प्रेजेंट इन द एडल्ट आर नॉट फाउंड इन द अर्ली स्टेज ऑफ इट्स लाइफ साइकिल। क्लोनिंग, क्लोनिंग इज अ प्रोसेस बाय विच एन ऑर्गेनिज्म इज डिराइव फ्रॉम द सिंगल पेरेंट बाय नॉन सेक्शुअल मेथड। तो इसके अंदर भी हम सिंगल पेरेंट को इन्वॉल्व कर रहे हैं, तो इसीलिए जो क्लोन होता है वो अपने पेरेंट की एग्जैक्ट कॉपी होता है, उसका जो जेनेटिक मटीरियल है वो फ्रॉम द पेरेंट से डिराइव है, इसीलिए वो अपने पेरेंट को 100% रिजेंबल करता है। दिस मेथड कैन बी यूज टू प्रोड्यूस एन एग्जैक्ट कॉपी ऑफ सेल और इवन अ कंप्लीट ऑर्गेनिज्म। A clone is like a photocopy of original and it is physically and genetically identical to the parent. The technique of cloning Dolly sheep from Finn Dorset sheep. तो यहाँ पर हम क्या देखते हैं कि हमने एक clone तैयार किया था, sheep का clone तैयार किया था जिसको बोला गया था Dolly and it was a very successful clone जो कि काफ़ी time तक जिंदा रहा था। तो डॉली द शीप वॉज द फर्स्ट मैमल टू बी क्लोन फ्रॉम एन एडल्ट शीप सेल बाय लैंड विल्मट एंड हिज कलीग्स एट द रोजलिन इंस्टीट्यूट इन एडिनबर्ग स्कॉटलैंड ऑन July 5, 1996। फॉर क्लोनिंग डॉली एन एग सेल वॉज कलेक्टेड फ्रॉम वन फीमेल शीप। तो फीमेल शीप से इन्होंने एग सेल को लिया एंड अ सेल वॉज कलेक्टेड फ्रॉम मेमरी ग्लैंड ऑफ अनदर फीमेल शीप। तो आपने क्या देखा, यहाँ पे दो पेरेंट्स लिए हैं लेकिन दोनों ही फीमेल हैं, कोई मेल पेरेंट का इन्वॉल्वमेंट नहीं हुआ। द न्यूक्लियर फ्रॉम द एग सेल वॉज रिमूव। तो हमने क्या किया, हमने न्यूक्लियर लिया एग सेल से रिमूव किया और उसको हमने रिप्लेस कर दिया न्यूक्लियस ऑफ द मेमरी ग्लैंड सेल से। द एग दस प्रोड्यूस वॉज ट्रांसप्लांटेड इन टू द यूट्रस ऑफ द थर्ड शीप। और उसके बाद हमने एक थर्ड शीप लेके, ये जो हमने फ्यूजन कराया था उसको हमने थर्ड शीप में ट्रांसफर कर दिया। द एग डेवलप नॉर्मली लाइक एनी अदर फर्टिलाइज एग और जाइगोट एंड फाइनली डॉली वॉज बॉर्न। तो डॉली जो थी वो अपने मदर की एग्जैक्ट कॉपी थी, जिसका न्यूक्लियस लिया गया था और इंसर्ट किया गया था एग सेल में। इट डज नॉट शो एनी कैरेक्टरिस्टिक ऑफ शीप हुज एग सेल वॉज यूज। तो जिसका न्यूक्लियस लिया गया था ये उसी शीप को रिजेंबल करती थी। एज द न्यूक्लियस ऑफ द एग सेल वॉज रिमूव सिंस क्लोनिंग डॉली सेवरल मोर सक्सेसफुल अटेम्प्ट हैज बीन मेड टू प्रोड्यूस क्लोन्ड एनिमल्स। हैव अ लुक ऑन वंडर बॉक्स चिल्ड्रन। Robert G. Edward and Patrick Steptoe developed a technique called in vitro fertilization. In this highly complex medical procedure, fertilization of egg by a sperm occurs in the laboratory. The world's first IVF human baby was born in 1978 in United Kingdom. Have a look on keywords and explanation. Fertilization.
The process of fusion of male and female gametes to form zygote. Metamorphosis, the series of changes in the life cycle of an organism that transforms it from larva into an adult. Oviparous animals, animals that lay egg which hatch into the offsprings. Reproduction, the process by which living organisms produce young one of its own kind. Viviparous animals, animals that give birth to young ones. Fetus, a well-established embryo inside the mother's body. Binary fission, asexual reproduction by dividing to form two new cells. Hermaphrodite, a living being with both male and female reproductive system. Male gamete, male reproductive cells. Have a look on the exercise, children. First question is, take the correct option. Internal fertilization occurs in female body. Binary fission take place in amoeba. After fertilization, the human embryo grows inside the uterus. A tadpole develops into adult frog by the process of metamorphosis. Which of the following is a hermaphrodite animal? It is leech. Fill in the blanks, children. Budding is a method of. Batao jaldi se iska answer. Sabko pata hai. Budding kya hai? It is a method of asexual reproduction. The fusion of male and female gamete is called fertilization. New individual develops from a cell called zygote. Zygote se to naye individual ka development hota hai. The oviduct is also known as fallopian tubes. A tadpole larva develops into adult frog by the process of metamorphosis. State whether the following statements are true or false. Oviparous animals give birth to babies. No, it is false. Male parent produces male gamete called sperm. Yes, it is true. Ovary release a single egg every month. Again, it is true. Zygote is the beginning of a new individual. Yes, it is true. Female reproductive system consists of a pair of testes, sperm duct and penis. No, it is false. With this, we have come to the end of this chapter. Hope you have understood this chapter nicely, children. Stay tuned for the new video. Till then, goodbye.